चीकू एक बोलने वाला तोता था। वह रोज गांव के बच्चों को मजेदार किस्से सुनाता। एक दिन उसने कहा, मैंने एक खजाना देखा है पेड़ के नीचे। बच्चे उसके साथ खुदाई करने लगे, पर वहां निकली सिर्फ एक पुरानी किताब, सच्चे खजाने की कहानी। किताब में लिखा था, ज्ञान ही असली खजाना है। बच्चे पहले उदास हुए, फिर किताब पढ़ने लगे। वो रोज कुछ नया सीखते। अब गांव में हर बच्चा होशियार बन गया। चीकू की बदौलत। सीख, असली खजाना ज्ञान होता है। इसीलिए कहता हूं, सीखो सिखाओ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करो।